ओहो, मेरा बैग नहीं उठा पा रहा हूँ। ए लड़का लड़का, मेरा बैग उठा दे तो। ठीक है, तेरा हाथ नहीं है तो नहीं उठा सकता। नहीं नहीं, तो रुक, मैं भी उठा दे रहा हूँ, मेरा भी हाथ नहीं है। साला, तो हमको बोलता है उठा ले खुद ही, मेरा काम नहीं है। हाँ हाँ, ओ लड़का, लड़की आ गया रे। ये लड़की, तुम नहीं उठा सकते हो। नहीं नहीं नहीं, ठीक है, हम उठा दे रहे हैं तुमको, अच्छा से मोस के दे रहे हैं, ठीक है बहन। हाँ, तुम्हारा हाथ नहीं है, ऐसे कब हुआ? पता है, वो एक एक्सीडेंट हो गया था तो मेरा ऐसा हो गया। लो कुछ पैसा रखो। नहीं नहीं नहीं, पैसा नहीं चाहिए। रखो रखो रखो, तुमको काम देगा। ठीक है, लाइक सब्सक्राइब करो।